हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल कोमल लाइफस्टाइल। तो आज हम बनाने वाले हैं होममेड चिकन बिरयानी मेड बाय माय सिस्टर। तो पहले हमने गैस में एक पतीला रखा, उसमें थोड़ा ऑयल डाल के उसमें तेज पत्ता और जितने भी हमारे खड़े मसाले हैं, जैसे आप देख रहे हो जीरा, दालचीनी, काली मिर्च, हरी मिर्च, हम लोग सब डाल देंगे, उसमें मिक्स कर देंगे उसको। उसके बाद हमने 1 किलो डबल चाबी बिरयानी राइस लिए हैं और उसको वॉश करके हम सारा पतीले में डाल के उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आप देख रहे हो जैसे कि हमने इसे अच्छे से सारा मिक्स कर दिया। सारा राइस हम इसमें डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे एंड थोड़ी देर इसे हल्का फ्राइड कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे, वो भी पानी ऐसे नहीं, बॉयल पानी, जो कि हमने अलग से एक पतीले में बॉयल कर लिया है। तो वो बॉयल पानी हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी देर में। पहले हम इसे थोड़ा अच्छे से, जो भी हमने इसमें ऑयल और जो भी हमने खड़े मसाले इसमें डाले हैं वो हम सारा पहले मिक्सअप कर लेंगे अच्छे से। तो एक पतीले में हमने देखा हमने गर्म पानी बॉयल ऑलरेडी कर रखा है, तो इसमें हम पानी सारा ऐड कर देंगे। पानी हमने ऑलमोस्ट इसमें सारा ऐड कर दिया है। ऐड करने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि सारे मसाले और जितना भी राइस है अच्छे से मिक्स हो जाए इसमें। थोड़ा सा हम नमक भी एज पर टेस्ट हम इसमें ऐड करेंगे, ज़्यादा नहीं, हाफ चम्मच हमने ऐड किया बिकॉज हमारे चिकन में भी जो है नमक होगा। अच्छे से मिक्स कर दिया हमने। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे लो फ्लेम करेंगे। लो फ्लेम में हम इसे कुछ देर तक हम इसे अच्छे से पकाएंगे जब तक राइस थोड़े से सॉफ्ट नहीं हो जाते हैं, तब तक हम इसे धीमी आंच में पकाते रहेंगे। और ये अच्छे से जब तक इसमें से उबाल नहीं आ जाता तब तक हम इसे ढक देंगे। उसके ढकने के बाद हम थोड़ी देर बाद उसे हटा के, जैसे देख रहे हो आप कितने अच्छे से बॉईल आ गया उसमें, तो हम अच्छे से उसे मिक्स कर लेंगे। फ्लेम हमारा मीडियम फ्लेम में ही हमारा है ये, और ये अच्छे से जो है थोड़ा सा और पकना बाकी है आई गेस। तो तब तक हम थोड़ा सा अच्छे से मिक्स करके थोड़ी देर के लिए और ढक देंगे। उसके बाद हम उसे निकाल के अलग से साइड में रख देंगे पतीले को, और उसका जो पानी है वो हम उसे अच्छे से निकाल देंगे। पानी हमने सारा निकाल दिया और राइस हमारे काफ़ी अच्छे से बॉईल हो गए। देख रहे हो आप कितना अच्छे, मतलब उसमें कलर और साइज़ भी कितना अच्छे से आया है। तो हम सारा उसे एक जगह मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके अच्छे से उसे थोड़ी देर के लिए और, ताकि जो भी थोड़ा बहुत कच्चा है वो अच्छे से पक जाए, उसको हम रख लेंगे। पतीले को ढक के रख देंगे अच्छे से। और हम नेक्स्ट अपने चिकन जो हमने मैरिनेट के लिए फ्रिज में रखा है, सॉरी गाइस मैरिनेट वाला मैं रेसिपी नहीं कर पाई शूट, बट मैं आपको बता दूंगी कि मैरिनेट के लिए मैंने उसमें क्या क्या ऐड किया था। तो चलिए अब हम नेक्स्ट स्टेप करते हैं। कढ़ाई में हमने तेल डाला। तेल की क्वांटिटी आपने देखी हम कितने हैं, एंड फ्लेम थोड़ा तेज़ी है ताकि कढ़ाई अच्छे से गर्म हो जाए और ऑयल हमारा गर्म हो जाए। मैं मसाले जो भी हमने लिए वो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिक्स कर दूंगी। बेसिक ही लिए हैं, हल्दी, मिर्ची, धनिया पाउडर, गरम मसाला एंड बिरयानी मसाला हमने उसमें ऐड किया है, जो मैंने इसमें आपको मैं दिखा रही हूँ, जो मेरी सिस्टर आपको शो कर रही है। तो हमने सारा एक ही बाउल में क्वांटिटी में मैंने ले लिया है। उसके बाद हमारी कढ़ाई का तेल जब गर्म हो जाएगा अच्छे से, देन हम इसमें सारी चीज़ें ऐड करेंगे। ऑयल हमारा गर्म हो गया है। इसमें हमने जो अदरक और लहसुन को हमने ग्राइंड किया था वो हमने उसमें डाल दिया है। उसके बाद हम उसे अच्छा सा हल्का लाइट ब्राउन कर लेंगे। उसे हम अच्छे से चला लेंगे ताकि वो हल्का लाइट ब्राउन हो जाए।
अब हमने इसमें ऑनियन हमने कट किए थे, हमने इसमें 3 बड़े बड़े ऑनियन कट किए हैं। 3.5 ऑनियन हमने इसे कट करके चॉप करके हमने इसमें ऐड किया है। चिकन हमारा जो है गाइस वो 1 kg चिकन है। 1 kg चिकन में उसमें हमने अदरक लहसुन का पेस्ट, दही और थोड़े बहुत हल्के हल्के मसाले, आधा चम्मच हल्दी मिर्ची धनिया पाउडर हमने ऐड करके उसे अच्छे से मिक्स करके मैरिनेट करके हमने उसे फ्रिज में हाफ एन आवर पहले ही रख दिया था। और यहाँ पे हम सारे मसाले जो हमने मतलब करे थे एक जगह इकट्ठे, तो उसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब तक हमारे प्याज ब्राउन नहीं हो जाते तब तक हम मसाला उसमें ऐड नहीं करेंगे। तब तक हम अपने राइस चेक कर लेते हैं, जो कि बहुत अच्छे से मिक्स हो गए हैं, बॉईल हो गए हैं, पक गए हैं। जब तक हमारा प्याज अच्छे से ब्राउन नहीं होता तब तक हम उसे थोड़ा सा उसे चला के एंड मीडियम फ्लेम में उसे रख के पकने के लिए हम छोड़ देंगे। जब तक हमारा प्याज ब्राउन होगा तब तक मैं आपको दिखा देती हूँ और हमने क्या क्या ऐड किया था। हमने पुदीना के कुछ पत्ते एंड धनिया के कुछ पत्ते हमने अपनी प्लेट में अलग से उसको रख लिया था। लेट्स चेक कर लेते। प्याज देख रहे हो आप जैसे कि हाँ हल्का हल्का लाइट ब्राउन हो गया है। एंड थोड़े सा और होने के बाद हम इसमें मसाला ऐड करेंगे। जब तक हमारा प्याज अच्छे से होता है तब तक हम यहाँ पे धनिया और कोरिएंडर के पत्तों को अच्छे से छोटे छोटे चॉप कर लेते हैं हाथ से ही, वो ज़्यादा बेटर होता है। प्याज हमारे और थोड़ी देर और हल्का ब्राउन होंगे। तो अब ये ब्राउन हो चुके हैं और हमने इसमें सारे मसाले जो भी हमने करे थे हमने वो सारे ऐड कर दिए और हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद हमने जो अपना मैरिनेट चिकन था आप देख रहे हो, उसमें जो जो मैंने इंग्रेडिएंट बताया उसको मैरिनेट करने के बाद हमने उसे हाफ एन आवर फ्रीज में रखा था। फ्रीज करने के बाद हमने जो भी हमारा मैरिनेट वाला चिकन है वो हम जो हमने ग्रेवी भी तैयार करी है उसमें हम मिक्स करके उसको अच्छे से मिक्स कर दें ताकि मसाला चिकन में अच्छे से मिक्स हो जाए। और हम इसे थोड़ी देर चला के और इसे धीमी आंच में हम छोड़ देंगे ताकि जो चिकन है वो भी अच्छे से पक जाए और मसाला भी चिकन के अंदर अच्छे से मिक्स हो जाए। आप देख सकते हो कितना अच्छा कलर आ रहा है, कितना जूसी दिख रहा है। अब ये पकने के बाद और भी टेस्टी लगेगा गाइस। ये हमारे स्टाइल का होममेड चिकन बिरयानी है जो मेरी सिस्टर स्पेशली जब मेरा मूड होता है तो वो बनाती है। एंड आई लव माई सिस्टर्स हैंड चिकन बिरयानी, मेरा फेवरेट है because it's a safe and it's a healthy also and very easy as well। आप लोग ये घर पे भी बना सकते हो। इसमें हमने 1 किलो डबल चाबी बिरयानी राइस और 1 किलो चिकन हमने इसमें ऐड किया है। मसाला आप अपने टेस्ट के अनुसार ले सकते हो। तो हमने इसमें पहले ढक दिया था, ढकने के बाद हम कुछ देर बाद इसे धीमी आंच में हमने रखा है। देखिए चिकन कैसे ऑयल छोड़ रहा है, इट मीन्स ये अच्छे से पक रहा है अंदर से। फ्लेम हमारा मीडियम ही है ताकि चिकन नीचे लगे ना। सी गाइस कितने अच्छे से इसका कलर आया है। अभी हम इसकी ग्रेवी ठीक करने के लिए हम इसमें थोड़ा सा दही भी ऐड कर रहे हैं बिकॉज हम इसमें पानी नहीं डालेंगे। ऑयल ऑलरेडी ज़्यादा है बिकॉज हमें चावल में भी उसको ऐड करना है। तो हम उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि चिकन के अंदर अंदर भी अच्छे से ग्रेवी चली जाए और उनका टेस्ट भी काफ़ी अच्छा है। तो हमने इसमें दही ऐड करी है थोड़ी सी और ताकि ग्रेवी हमारी थोड़ी थिक हो जाए, राइस में भी अच्छे से ग्रेवी मिक्स हो जाए। लुक एट द कलर गाइस, इट्स ऐसा लग रहा है जैसे कि मैं जब ये बन रहा था मेरा मन कर रहा था कि मैं ऐसे ही खा लूँ, बट यस दिस इज़ फॉर अ बिरयानी। तो मेरी सिस्टर ने मुझे एक भी खाने नहीं दिया। सो हम थोड़ी देर और पकने के लिए इसे ढक देंगे। लुक एट द कलर गाइस, कितना डिलीशियस, कितना टेस्टी दिख रहा है। ग्रेवी भी इसकी बहुत सही हो गई, इट मीन्स ये पक गया इसलिए इसने ऑयल भी छोड़ दिया, आप देख सकते हो। एक्चुअली बिरयानी हो और ऑयल की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा ना हो तो टेस्ट नहीं आता है, बट इट्स एब्सोल्युटली सेफ एंड हेल्दी फॉर यू गाइस बिकॉज हमने ये रिफाइंड से बनाया है एंड रिफाइंड बहुत सेफ होता है।
एंड आप देख सकते हो कितने अच्छे से चिकन हमारा पक चुका है एंड इट्स फॉर रेडी टू मिक्स विद राइस। चिकन हमारा रेडी हो गया है गाइस और हम गैस अपना बंद कर देंगे। अब हम अपना राइस चेक करेंगे और उसमें हम जो चिकन हमने बनाया है उसको हम उसमें ऐड करेंगे। पहले हम जो बिरयानी का कलर होता है वो हमने अपने बाउल में ऐड कर लिया था। अभी मेरी सिस्टर ने थोड़ा सा नींबू डाला है फ्लेवर के लिए एंड अब बिरयानी कलर वो राइस में डाल देगी। उसने अच्छे से सारा बिरयानी का जो कलर होता है वो हमने चुटकी भर लेते हैं उसे, और अगर हम उसे वाटर ऐड कर दें तो वो काफ़ी अच्छा कलर हो जाता है बिरयानी का। तो उसने वो सारा डाल दिया उसमें अच्छे से राइस के ऊपर। नेक्स्ट उसके ऊपर अब वो धनिया और पुदीना जो हमने चॉप करके रखा था वो उसमें ऊपर से ऐड करेगी, अच्छे से उसमें डाल देगी। उसके बाद हम ऐड करेंगे अब इसमें चिकन अच्छे से पूरी राइस में। जितना भी हमारा चिकन है वो हम अच्छे से उसमें डाल देंगे। ग्रेवी वगैरह जो भी है बहुत अच्छे से हम उसमें डाल देंगे ताकि वो अच्छे से हम उसे लास्ट में एकदम मिक्स कर पाए। सारा चिकन हमने इसमें डाल दिया है। चिकन हमने डाल दिया है। नाउ इट्स टाइम टू मिक्स एवरीथिंग एंड बिरयानी इज रेडी टू ईट। लुक एट द गाइस, कितना टेस्टी लग रहा है। एंड जो ऑयल आप देख रहे थे जो कढ़ाई में इतना ज़्यादा लग रहा था वो भी सारा अच्छे से मिक्स हो गया, कहीं पे भी एक्स्ट्रा नहीं दिख रहा है। राइस की क्वांटिटी इतनी थी एटलीस्ट कि सारा वो ऑयल और जो भी चिकन है वो अच्छे से मिक्स हो गया है। एंड राइस देखो गाइस कितने लंबे लंबे हो गए ना। जस्ट लव बिरयानी, इट्स माय फेवरेट। तो ये अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है एंड इट्स रेडी फॉर सर्व। एक्चुअली इसके साथ एक चटनी भी हमने तैयार की थी, उसका वीडियो भी बहुत जल्दी मेरे ब्लॉग पे आएगा, प्लीज़ आप लोग देखना। एंड अब ये बिरयानी रेडी हो चुकी है। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो और कहीं पे थोड़ा बहुत चूक हो गया तो प्लीज़ सॉरी फॉर दैट। एंड प्लीज़ अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना मत भूलिएगा। और अगर कुछ भी क्वारी रिलेटेड मेरी रेसिपी की तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो अगर मैं कुछ मिस कर रही हूँ, बिकॉज आई एम अ न्यू ब्लॉगर तो मुझे इतना आइडिया नहीं है। तो हमारा ये चिकन बिरयानी होममेड रेडी हो गया है गाइस। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करना नहीं भूलिएगा एंड शेयर करना भी नहीं। अगर आप न्यू हो तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, शेयर टू माय चैनल। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस, सी यू।